देखता हूँ बहुत उत्तेजित होते हैं हमारे लोग। उत्तेजित के समय में उत्तेजित होना होता है, लेकिन इतना ज्यादा नहीं, क्योंकि हमको जो तथागत बुद्ध ने सिखाया है पॉजिटिव रहना, हमेशा पॉजिटिव सोचना, नेगेटिव को त्यागना, किसी भी अच्छी चीज को लेना। तो हमने ये जो आंदोलन 3 साल शुरू किए थे, इसका उपलब्धि मैं आपको बताता हूँ। एक उपलब्धि है, आज यहाँ पर महात्मा भंते जी है, यहाँ आए हुए कई समय से मैं बात भी करता हूँ। पहले भंते सुरेश देसाई का जो आंदोलन हुआ था, दिल्ली में हो, जहां भी हो, बोध गया में हो, चल रहा है आप देख रहे हैं जनता संगठक, जनता की आवाज सबसे पहले। देश में बहुत न्याय चाह रहा है, क्या न्याय चाह रहा है? हमारी सबसे पवित्र जगह है, वहां पर कमेटी है, सिर्फ 50% खाली हमारे लोग, क्या बोले गुलाम है, इनको तो आवाज होना चाहिए था। आज सुबह मैं एक बड़े बंदे से बात कर रहा था, क्या करें लामा जी यहाँ की अवस्था। तो विशेष करके रोज मसाल हमारी दिन को उजाले में सरकार को दिखाने चाह रहे हैं कि सरकार बहुत को परमानेंट सॉल्यूशन दे, और यहाँ पर लाइट नहीं है, तो ये मसाला अभी काम भी आ रहा है ना मसाला, मैं आपको देख नहीं पा रहा, लेकिन आपको मैं महसूस कर पा रहा हूँ कि आप लोग है, यहाँ देखना रिपोर्टर आ गए हैं। मैं सोच रहा था आज जो रथ में बैठे थे, इतनी भीड़ शायद दिल्ली में शांतिपूर्वक मसाल यही हो सकता। मैं यूट्यूब में देखता हूँ बहुत उत्तेजित होते हैं हमारे लोग। उत्तेजित के समय में उत्तेजित होना होता है, लेकिन इतना ज्यादा नहीं, क्योंकि हमको जो तथागत बुद्ध ने सिखाया है पॉजिटिव रहना, हमेशा पॉजिटिव सोचना, नेगेटिव को त्यागना, किसी भी अच्छी चीज को लेना। तो हमने ये जो आंदोलन 3 साल शुरू किए थे, इसका उपलब्धि मैं आपको बताता हूँ। एक उपलब्धि है, आज यहाँ पर महात्मा भंते जी है, यहाँ आए हुए कई समय से मैं बात भी करता हूँ। पहले भंते सुरेश देसाई का जो आंदोलन हुआ था, दिल्ली में हो, जहां भी हो, बोध गया में हो, चल रहा है मुक्त कराना है, किससे मुक्त कराना किसी को मालूम ही नहीं था, मुक्त तो कराना है। लेकिन इस बार का आंदोलन का सफलता यह है, घर घर में पीटी एक्ट 1949 क्या है ये जानकारी हुई है। इस आंदोलन का सफलता यह है, लद्दाख में जय भीम का नारा लग रहा है, सिक्किम में जय भीम का नारा लग रहा है, दार्जिलिंग में जय भीम का नारा लग रहा है, पूरे भारत इन्वॉल्व है। आज यहाँ पर और एक उपलब्धि बताओ, हम जब बोधगया में मीटिंग करते थे, स्थानीय लोग नहीं मिलती थी। आप देखिए बोधगया से 35 लोग उपासक आए बोधगया से आए ना, ये उपलब्धि है। मैं सोनाली देवी को बुलाना चाहता हूँ यहाँ पर, आप आइए, वो कुछ बोलना चाह रही है। मैं चाह रहा हूँ कि 2 मिनट का अपनी बात रखे। यह मुंबई से आया है कामबे जी, कामबे जी कहाँ है, थोड़ा आइए सामने। क्या नाम है? बीमार है, जब धरना चल रहा था ये कामबे जी है, छोड़ कर इतनी बीमारी में भी वहां पर नारा लगाना, वहां पर सभी को हौसला देना। लेकिन देखिए आज भाषण के समय में ये पीछे बैठा हुआ था, मैं देखता हूँ ऐसा योद्धा चाहिए, ऐसा योद्धा चाहिए भी महाभियान वो होगा। हमको वैसा महान योद्धा नहीं चाहिए जिसको पनीर पकौड़ा चाहिए या छोला भटूरा चाहिए। आएगा वहां छोला भटूरा नहीं बन रहा है, पनीर नहीं बन रहा है, रोटी नहीं है, इस ऐसे योद्धा से जीतने जा रही है।
वो पैसा बटोरने का काम करे, करते ही रहे, राजनीति करने वाले करते रहे, लेकिन हम लोग जन जन में जाकर महाबोधि के मुक्त करने के लिए हम लोग काम करते रहे। ऐसा ही होना चाहिए। तांबे जी, अभी मेरा भाषण से पहले मैं तांबे की सर्वप्रथम करता हूँ, यहाँ पर आइए, एक नारा दीजिए। कितना उम्र है, लेकिन मुंबई से चले आए, तो उनको भाषण देना नहीं है, महाबोधि महाव्यास को करना है। तो तांबे जी यहाँ पे, कैमरा इधर है। हाँ, आज यहाँ पर बहुत लाइव आया है, WLBS, हमारे नागपंथी, इनके लाइव, सब ये लाइव है, मेरे साइड में बैठना मारा लगे। अब आपका मर्जी, खड़ा कराना या हटाना। साथियों, तबियत खराब है, फिर भी ये हमारे सारे पूरे भारत देश में, ये विदेश में भी चले गए, उससे जनता चाहती है। तो चलो फिर एक बार शुरू करते हैं। चल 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 चल। जय भीम जय भीम जय भीम जय भीम। मुक्त करो मुक्त करो। होश में आओ, होश में आओ। बात करो बात करो। नहीं चलेगा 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 नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा। आप देखो जो महाबोधि महाराज की बात करेगा, अरे जो महाबोधि महाराज की बात करेगा, आगे होश करोगे। बोल मेरे भाई, बोल मेरे भाई, बोल मेरे भाई, जिंदाबाद बोल जवानों, जिंदाबाद। बोल जवानों, अरे पिटी गमसी पे, अरे पिटी गमसी पे, बाबा डालो लेकर मुझे, लेकर मुझे, अरे हाथ में झंडा, अरे हाथ में झंडा, अरे सड़क से बोल, सड़क से बोल अरे सड़क से बोल, अरे जोर से बोल, अरे करते क्यों हो, अरे करते क्यों हो, अरे और जोर से, अरे और जोर से। अल्लाह बोल। धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय। ये बहुत बहुत धन्यवाद विजय तांबे जी को। एक्चुअली क्या है, विजय तांबे जी रुकता नहीं, इसीलिए इनको थोड़ा रुकवाना पड़ता है। मैं अब अनुरोध करता हूँ, देखिए यहाँ पर उपासिका भी आई थी तुम गया से, वो भी 2 साल बोले मेरे बोलने से पहले। सोनाली जी आप भी बोले। सभी को नमो बुद्धाय। हम अम्बेडकर नगर से आई हूँ, आयु है इसलिए कि हमको वो धर्म है, वो बौद्धों के हाथ में सौंपा था, इसलिए हम लोग यहाँ आए हैं कि मसाला करेंगे। हम लोग बिहार में भी 1 महीना से धरने पे बैठा हूँ, अभी बोध गया में मसाल जुलूस निकाला हूँ कि हम लोग के बौद्धों के अन्याय मिले, इसलिए हम लोग जहाँ जहाँ मसाल जुलूस निकलते हैं वहाँ हम लोग जाते हैं कि हम लोग जो 4 लोग ब्राह्मण है बोध गया में, उसको हम लोग सब जनता मिलकर ब्राह्मण को फेंका जा, उसको फेंका जाए, इसलिए हम लोग मसाला करा निकालते हैं कि बौद्ध मंदिर है वो बौद्धों के हाथ में सौंपा जाए। और हम मोदी सरकार से हम उनको चेतावनी देते हैं कि हम लोग बौद्ध मंदिर है तो जल्द से जल्द सौंपा जाए। और सब हम मीडिया वाले के कहने चाहते हैं कि ये मीडिया वाला को क्या कहने चाहते हैं कि मोदी सरकार के काम में क्यों नहीं जा रहा है, इसलिए इतना दिन से आंदोलन नहीं कर रहा है। मोदी सरकार तो चुपचाप बैठा और नीतीश कुमार भी, हम लोग ऐसा लगता है कि हम लोग को बौद्धों के अन्याय नहीं मिलेगा। हम लोग के आज देखा दिल्ली में कि हम लोग जैसा बिहार ऐसा दिल्ली में आवाज नहीं, दिल्ली में आवाज बिहार ऐसा
नहीं था। काहे के दिल्ली के लोग बड़े बड़े मकान में रहते हैं, इसलिए उन लोगों के आवाज नहीं निकलेगा। हम लोग पौधों के बीच से हम लोग का निवेदन है कि हम लोग का जल्द से जल्द पौधों का वो जब बौद्ध मंदिर है बिहार का, वो जल्द से जल्द हम लोग का पौधों के हाथ में सौंपा जाए, ये हम लोग का मांग है। हम लोग ये भी कहना चाहते हैं कि हमको घर नहीं है, हम लोग 20 साल से रह रहे हैं, वो जगह तो पर माना नहीं है, हम लोग झोपड़ी लगा के रह रहे हैं, हम लोग के पास रेंट नहीं है, इसलिए हम यही बारे में सभी को मदद उठा दें। अगला वीडियो। ये इनको भाषण देने का कारण क्या है? तो मैं विशेष करके सोनाली जी को क्यों बोलने लगाया? ये महाबोधि महाविहार से जस्ट 1 किलोमीटर दूर रहती है। सरकार हल्के में ना ले, बौद्धों को हल्के में ना ले, अम्बेडकर वादी को हल्के में ना ले। ठीक है। आज दिल्ली में मशाल यात्रा हुई, कितनी भीड़, शांतिपूर्वक से हम लोग मशाल ज्ञापन देखिए। आज सिर्फ बोध गया से 5000 का सिग्नेचर आया हुआ है, मेरे पास 5 लाख सिग्नेचर आ चुका है। तो हम लोग एक दो दिन में हम लोग प्राइम मिनिस्टर को, इसी प्रकार से राष्ट्रपति को, सुप्रीम कोर्ट को, बिहार के मुख्यमंत्री को विज्ञापन देंगे और सिग्नेचर देंगे। अभी मैं मुंबई में था 4 तारीख को, 14 तारीख को ऑल पार्टी का मीटिंग में, वहां से मैंने जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी आए थे वहां पर, इंडियन नेशनल कांग्रेस के गायकवाड़ जी हो, रामदास अठावले जी हो, एकनाथ शिंदे की पार्टी एमएलए हो, या अन्य पार्टी के विधायक हो, सभी ने साइन करके दी है। ये ज्ञापन भी हम देंगे। थोड़ा शांतिपूर्वक से सुनिए, कुछ घोषणा है। श्रद्धा मित्र बनते जी शांतिपूर्वक सुनिए, कुछ इंपॉर्टेंट घोषणा है जो घोषणा करनी है। आज जो मशाल यात्रा निकली थी, मैं सोच रहा था इस मशाल को सीधा सीधी ले जाए पार्लियामेंट में घेराव करने के लिए, लेकिन हमने सोचा नहीं, अभी 30 अक्टूबर को सुनवाई है, देखते हैं। सरकार से हम बार-बार अनुरोध कर रहे हैं, हमको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए। हम लोग दूसरे के हक नहीं मान रहे हैं। आप भी ऐसा मत दिखाइए कि सब कुछ ठीक है, वहां पर कुछ ठीक नहीं है। बोल गया मैं, तुम चुनिंदा भिक्षु को लेकर रखकर वहां पर प्रतीक मत रहिए कि सब कुछ ठीक है। कैसे ठीक है? कैसे ठीक है? आप दिखाइए विष्णुपद मंदिर पास में है, वहां पर कोई 4 बुद्धिस्ट है, तथागत की मूर्ति के नीचे शिव जी का आकर बना दिया, ये हम देखते रहे। गणेश का मूर्ति रख दिया, देखते रहे। इतिहास को तोड़ पेश किया जा रहा है, हम देखते रहे। अंदर में घंटी बजे तो हम देखते रहे, और जितनी ज्यादा करप्शन भ्रष्टाचार हो रही है हम देखते रहे। पटना में महावीर मंदिर है, इससे कैंसर हॉस्पिटल चलती है, लेकिन उससे 10 गुना जहां पर चंदा आती है महाबोधि महाविहार में, वहां पर भिखारी में लाइन लगा हुआ है, हम देखते रहे। आप कोशिश न करें कि ये हम लोग सब कुछ ठीक है। अभी देश भर में मशाल चल रही है, अभी बिहार में इलेक्शन है, सभी इलेक्शन के माहौल पर है, होना चाहिए जीतने के लिए। हम ये ऐलान करते हैं, हमने मैसेज भी किया है हमारी जितनी भी बहुजन समाज के पार्टियों को, जो महाबोधि महाविहार मुक्ति के लिए मैनिफेस्टो में देते उसको हम लोग सपोर्ट करेंगे। देखते हैं मैनिफेस्टो किसका क्या रहता है। आज बड़ी बात हुई,
इलेक्शन एक पार्ट है। 19 नवंबर आप सबसे अनुरोध करता हूँ, बोल गए चले आइएगा। बहुत हो गया, हम लोग अंदर में बैठ के घुट घुट के 257 दिन से हम लोग विश्वनारायण भक्ति को वहां पर बैठ के हम धरना कंटिन्यू किए हुए हैं। 19 नवंबर से धरना बाहर चलेगा, ये ऐलान कर रहे हैं हम। पहले भी 19 नवंबर को चिल्लाने का कार्यक्रम रखा गया है। जो 12 फरवरी से जितने भी भारतीय आए थे आंदोलन में, इनको सीमा दान दिया जाएगा, धार्मिक कार्यक्रम होगी। 19 नवंबर आप लोग टिकट काट लीजिए। दूसरा, आज मसाल यात्रा दिल्ली में हो रही, इतनी भारी भीड़ में हुई, फिर से ज्ञापन देंगे। मैं आपको ऐलान करना चाहता हूं, 28 नवंबर और 28 दिसंबर 28 दिसंबर दिल्ली में हम लोग पार्लियामेंट घेराव का कार्यक्रम कर रहे हैं। यदि हमारी बात सुनी नहीं जाएगी तो 28 दिसंबर ये ऐलान करने आए हैं। और ज्यादा हमारी शांति की यदि ज्यादा प्रतीक्षा ले रही है, एग्जामिनेशन ले रही है, हम लोग और एक चीज यहाँ पर बुद्धि सोसाइटी ऑफ इंडिया, समता सैनिक दल, महिला सशक्तिकरण, राष्ट्रीय गौ महासभा, सभी समस्त अखिल भारतीय साक्य महासभा, समस्त जितना भी संगठन है, इसके तत्वाधान में हम लोग ने 12 फरवरी में अनशन शुरू किया था बोधगया में। 12 फरवरी के दिन थे माघ पूर्णिमा। माघ पूर्णिमा का महत्व क्या है? उस दिन तथागत बुद्ध ने घोषणा की थी कि 3 महीने बाद मेरा परिनिर्वाण होगा माघ पूर्णिमा में। इस बार का माघ पूर्णिमा 1 फरवरी को है। 1 फरवरी में यदि बौद्धों को न्याय नहीं मिलेगा, 1 फरवरी पूरे भारत बंद का आह्वान कर रहे हैं आज के दिन से। 1 फरवरी और समस्त हम लोग बैठेंगे इसको, क्योंकि अब हम लोग ज्यादा अब बहुत एक सीमा होती है, इंतजार की एक सीमा होती है। सरकार जो आएगी तो रात ये बीटीएल 1949 निरस्त कर सकता है, जैसे 370 धारा निरस्त की थी। हम दूसरों के हक में मांग रहे हैं। संत मित्र बनते जी, आप साइड इंटरेस्ट नहीं होगा मेरा पास। दूसरी बात बोल सकते हैं, 1 फरवरी के बारे में बात की आपने। हम दूसरों के हक नहीं मांग रहे। हम ये नहीं बोल रहे कि हमको दूसरे जगह में हक दीजिए। हम तो यही कह रहे हैं, जो महत्वपूर्ण कानून है बीटीआई 1949, वैसे भी आर्टिकल 13 क्लियरली कहता है कोई भी कानून 26 जनवरी 1950 का पुराना कानून शून्य होती है। ये कानून क्यों भी चली आ रही है, और जो कानून है पूरी आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक का उल्लंघन कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि पूरी कम्युनिटी में गौर हो, बस यही मांग है। खाली कोर्ट को दिखाना, यहाँ करना, विल पावर, इच्छा शक्ति के ऊपर इतना धर्म प्रदर्शन करने का दरकार भी नहीं है। लेकिन सड़क में हमको लास्ट 1 साल में शायद सरकार हमारी प्रतीक्षा ले रही होगी। अच्छी बात है, आप जितने देरी करेंगे उतने हमारे गांव में लोग जागरूक हो रहे हैं और हमारे लोग संगठित हो रहे हैं। आप जितना देरी करेंगे, आज इसका परिणाम क्या है? कभी रास्ते में हमारे बौद्ध नहीं होती थी, लास्ट 1 साल से बौद्ध रास्ते में है। ये भी एक अचीवमेंट है कि भारत अब खुद में देश बनने जा रहा है, इसका एक लक्षण है। तो मैं भिक्षु संघ को अनुरोध करता हूं, हमारे उपासक संघ, उपासिका संघ, वो दिखाएंगे सब कुछ ठीक है, हमको लगता है कुछ ठीक नहीं है। वहां भ्रष्टाचार का एक सीमा है।
एक सीमा पहुंच चुका है जिसमें सब जुड़े हैं। बस हमारी यही रिक्वायरमेंट है कि पीटी एक्ट 1949 को और महाबोधि में पूरा पूरी कम्युनिटी में चेयरमैन से लेकर सभी बहुत वहां पर आए। हम जिस प्रकार से मैं भी जाता हूँ मस्जिद, मैं भी मंदिर जाता हूँ, हिंदुओं के मंदिर जाता हूँ, मेरा ब्राह्मण दोस्त है छोटे का, हम लोग भारत को एक सेकुलर देश बनाएंगे, एक उदाहरण है, लेकिन दूसरों के धर्म में हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, उनके अधिकार में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो ये पिछले 134 साल से ये आंदोलन चल रही है, अभी 3 साल से आंदोलन चल रही है, कंटिन्यू है। मैंने कहा 19 तारीख से आप बोल गए चले आइए, 19 तारीख को संविधान जीवनदान के कार्यक्रम में और 28 दिसंबर में दिल्ली में और 1 फरवरी। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग आए विभिन्न राज्यों से, दिल्ली के कोने कोने से आप लोग आए, अंधकार में या लाइट नहीं है तभी भी आप लोग बैठे हुए हैं। विशेष करके अखिल भारतीय साहित्य महासभा समस्त टीम को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी 28 तारीख को हम लोग जो एडवोकेट टीम बैठ रहे हैं, 30 तारीख को सुनवाई है। लद्दाख से आए हुए बोल रहे थे, लद्दाख में प्रत्येक गुफा, हम लोग बिहार में बोलते हैं गुफा बोलते हैं हम लोग, प्रत्येक गुफा में 30 तारीख के लिए सोरखा पूजा कर रहे हैं। सोरखा पूजा होती है हमारे हिमालयन बुद्धिस्ट में, दार्जिलिंग में और सिक्किम में खबर आ रही है। तो हम इतने अनुरोध करते हैं कि सत्य की जीत होगी, सत्य जरूर बाहर आएगी, शांति की जीत होगी, लेकिन बहुत बड़ी क्रांति करना भी आता है। अभी कुछ क्रांतिकारी भरते लोग थे, हम बारंबार कहते थे वहां पर धर्म स्थल के बाद कुछ नहीं किया। अभी जो भी हमको मैसेज देंगे धर्म स्थल के अंदर से, लेकिन कुछ दुर्घटना घट जाती है वहां पर, जो आप सभी को मालूम है, तो घटती है या घटाई जाती है तो आपको सबको मालूम नहीं है, क्योंकि जहां पर एकता होती है उसको तोड़ने का कोशिश किया जाता है, अभी भी कर रहे हैं। लेकिन ये लामा अभी तक कर्मकाया नहीं है। इतना ये लामा ने कर दिया कि 1000 लामा पैदा हो चुका है। आज जो यूट्यूबर की जब उपस्थित थी यहाँ पर देख रहे थे अंधकार में, किसी को हमने कुछ दिया नहीं अभी तक। कल सुरेश पासवान पूछ रहे थे, अभी एक भक्ते अभी आ रहे थे नागसेन भक्ते, उनका एक्सीडेंट हो गया, कोमा में चले गए थे, आज सुबह पता चला थोड़ा सुस्त हुआ है, रिकवर हुआ है, उनके लिए बोध गया में प्रार्थना चली थी, कुछ दान भी आए हैं, एक खर्चा भी है। वहां पर धर्म स्थल में अभी एक गौतम का नाम ले रहा था, कहाँ गौतम हाथ उठाया, वह धर्म स्थल में किचन यही संभालता है, यहाँ पर पूछते रहता क्या सब्जी ले, क्या सब्जी लेके आऊं, हम बोले वही बाकी रह गया लाना का सब्जी, झोला पकड़ के जाना पड़ेगा, वही बाकी रह गया, झोला पकड़ के राशि में दुकान में जाएंगे, भूलेंगे इतना किलो चावल आप लोग संभालिए, 200 दिनों से संभाल रहे आए हुए। तो इस प्रकार का योद्धा चाहिए हमको, मीना देवी जैसा योद्धा चाहिए, विष्णुधारी जैसा योद्धा चाहिए, रामवीर साक्य जी, कैलाश जी, प्रेम जी, इस भिक्षु ऐसा चाहिए हम लोग को। छोटी छोटी बातों में बस आपको मालूम है, छोटी छोटी बातों में तो ये घोषणा है। तो 28 दिसंबर में दिल्ली में बहुत बड़ा कार्यक्रम होगी, इसका रूपरेखा बताई जाएगी और 1 फरवरी में हम लोग भारत बांध के आह्वान कर रहे हैं और 19 तारीख से हम लोग नवंबर 19 तारीख से कार्यक्रम में आप लोग बोल गया चले आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। और अभी हम लोग 28 तारीख को मीटिंग है, 27 को ऊपर कुछ मीटिंग है, 30 तारीख के लिए आप लोग प्रार्थना कीजिए, कोर्ट में कुछ सकारात्मक हमारे लिए फैसला है। और हम लोग भारत के संविधान में विश्वास करने वाले हैं, भारत के जो न्यायपालिका में विश्वास करने वाले हैं, शांति के गुरु हैं, शांति से हम लोग क्रांति लाने चाहते हैं। और खुशी की बात है कि आज मैं जिस जगह भी जा रहा हूँ हमारे गौरव बढ़ते जा रहा है, जितने मेरी बढ़ते जा रहा है। धन्यवाद।
भवतु सर्वमंगलम। पंकज जी प्रधानमंत्री से कब मिलने जा रहे हैं? अभी प्रेस अभी प्रेस नहीं है, मेरा भाषण है। जी जी। अभी प्रेस होगा